हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज हम आपको बताने वाले हैं रेस्टोरेशन के बारे में, कॉन्टेसा के जो उसके अंदर छोटे छोटे काम हो गए हैं। इसमें मैं आज को दिखाऊंगा। देखिए, जैसे इंजन क्लीन कर रहे हैं हम, इसका इंजन ख़राब हो रहा था, इसको भी रीपेंट करेंगे। दोस्तों, छोटी छोटी क्लिप्स हैं जो आपको देखकर काफ़ी अच्छा लगेगा और आपको बहुत मज़ा आएगा वीडियो को। और वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। देखिए, इसको अब हमने केरोसिन ऑयल से क्लीन कर लिया है। अब देखिए, हमने इसको रीपेंट कर लिया है और अभी मैं आपको और दिखाऊंगा पेंट करते हुए। देखिए, ये रहा पेंट। हम सिंपल ब्रश से ही पेंट कर रहे हैं इसको। देखिए, और इसके जो फाउंडेशंस वगैरह होते हैं, देखिए ये भी हमने खोल लिए हैं ताकि इन पर भी हम अच्छे से रीपेंट कर दें, जिससे कि इन पर भी कोई जंग वगैरह ना आए दोबारा और ख़राब ना लगे देखने में। देखिए, अब ये पेंट हो गए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं, सूख भी गए हैं। अगले दिन की वीडियो है ये इंजन फाउंडेशन है, जिस पर माउंटिंग कसा जाता है इंजन का, रबर का। ये कूलेंट की एल्बो है, इससे ही मेन सप्लाई आती है इस पाइप में लगकर। इस पर ऑल्टरनेटर और कंप्रेशर का एडजस्टिंग का लगता है, ये उसका फाउंडेशन है। इस तरह से लगता है ये। इस पर हमारा कंप्रेशर कसा जाता है और यहाँ पर एडजस्ट होता है ऑल्टरनेटर। देखिए, पूरी तरीके से सूखने के बाद पेंट ऐसा लग रहा है। देखिए कितना अच्छा लगने लगा अब इंजन हमारा। अब आइए देखिए, टाइमिंग की सील्स हैं कुछ। ये सारी सील्स हैं, सारी फ्रंट एरिया की। ये सील चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी दोस्तों। ये देखिए, ओरिजिनल टाइमिंग बेल्ट है। देखिए, टाइमिंग खोल दिया था इसका, दोबारा लगा दिया था। और इस पर हमने ओरिजिनल जो बेल्ट बताई थी मैंने आपको, वही इस पर हमने लगा दी है नई। हेलीकॉर्ड की है ओरिजिनल। और सब फाउंडेशन भी लगा दिए हैं हमने, कस दिए हैं इस पर, आपने देखा होगा। अल्टरनेटर और कंप्रेशर सिर्फ रख कर देखा था इस पर फिटिंग के लिए। देखिए, अब कवर लगा दिया हमने। कवर देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल जैसे नया हो ऐसा लग रहा है ये। और अभी देखिए, अब पुली वगैरह भी दिखाएंगे आपको। और आइए देखिए, अब पुली भी लग गई है इस पर। दोस्तों, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। देखिए, अब एग्जॉस्ट भी लगा रहे हैं हम इसका। दोस्तों, ये वाइपर व्हील बॉक्स की रबर भी नहीं मिली थी हमको, इसको भी हमने खुद बनाया। मैं दिखाता हूँ, जो इसकी ओरिजिनल थी देखिए उसकी कैसी कंडीशन हो गई थी। ये दोनों ही रबर बनाई थी हमने। देखिए, अब कितना अच्छा लगने लगा ये सब। और ये इसकी ओरिजिनल रबर थी, ये बिल्कुल क्रैक हो गई थी, हार्ड हो गई थी। और मैं आपको दिखाऊंगा ये कौन से बुश से बनाई थी। ये देखिए, और भी बनाई थी, क्या ही बनाई, जब जाकर ये बन पाई थी परफेक्ट। और ये हमने जंपिंग रॉड के बुश से बनाई है। किसी भी कार का ले सकते हैं जिसका बोर इतना हो अंदर का, उसको आप कट करके बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ जल्दी ऐसी नई किसी वीडियो में। और दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलता हूँ जल्दी ऐसी किसी वीडियो में। थैंक यू।